सारी चिड़िया आई हुई है। और वो देखिए चाइना डॉग भी आए हुए हैं उसका अफसोस करने। ये देखिए ये क्या हो गया है उसको, आपके साथ क्या हुआ है, आपके अंडे टूट गए हैं यार। बहुत सैड, बहुत सैड, बेचारा परेशान है बहुत ज़्यादा। वो देखे बहुत ज़्यादा परेशान है। ये देखे दोस्तों, ये दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश है। तो ये देखें हमारे डव ने भी अंडा दे दिया इतनी बारिश में। ये देखें ये दोस्तों, अभी अभी हमारे चाइना डव का अंडे ऊपर से नीचे गिर पड़े। ये देखिए यार दोस्तों, ये तो टूट गए हैं अब। शेट यार, ये क्या हो गया दोस्तों। दोस्तों वो देखे बेचारे अभी अभी गिर पड़ा है, उनका सारे अंडे टूट गए, दोनों टूट गए। पता नहीं, एक अंदर जाकर देखना पड़ेगा यार यार दोस्तों, ये क्या हो गया है दोस्तों। वो देखे बेचारे के अंडे, वो देखो कैसे देख रही है बेचारी, ये क्या हो गया वो सोच रही है। वो देखे वो तो वो सारे उसका अफसोस करने आए हैं अंडों के लिए, सारी चिड़िया आई हुई है। और वो देखे चाइना डॉग भी आए हुए हैं उसका अफसोस करने। ये देखिए ये क्या हो गया है उसको, आपके साथ क्या हुआ है, आपके अंडे टूट गए हैं यार। बहुत सैड, बहुत सैड, बेचारा परेशान है बहुत ज़्यादा। वो देखे बहुत ज़्यादा परेशान है। ये देखे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों। ये देखिए यार दोस्तों, आज बहुत ही गलत हो गया। मैंने यार उसको देखा था, मैंने कहा यार इसको मैं पीछे से सही करूँगा, मैंने नहीं कर सका। अभी वो बैठे बैठे गिर पड़ी है जगह, और वो बेचारी के अंडे टूट गए। वो देखिए ये बड़े खुबरे जो है वो उसको देखने आए हुए हैं। यार उन्होंने कहा यार कोई बात नहीं है, हो जाता है। वो देखे सारे अफसोस करने आए हुए, चिड़िया भी आई हुई है, चाहे बड़े चरड़ा भी है। ये रिया है, इनके साथ पता नहीं बनती रही थी क्या था। ये देखे अफसोस करने भी आया, साथ मार भी रहे। अच्छा इनका अफसोस है, लेकिन वो देखो उसकी फीमेल बड़ी परेशान लग रही है कि यार इसके साथ ऐसा नहीं होना चाहिए था, इनके बेबी आ जाते। लेकिन यार दोस्तों, जो अल्लाह को मंजूर होता है वही होता है यार। उसके अंडे टूट के, चलो मैं उसका जगह तो सेट कर दूँ अंदर चल कर। वो देखो बेचारे घोंसले को फिर से सही कर रहे हैं दोस्तों। वो देखो चिड़िया भी आई हुई है। वो देखे बेचारे का अंडा टूट गया सारा दोस्तों। बहुत ही गलत हुआ है बेचारों के साथ, बेचारे परेशान हो गए हैं। ये देखिए अब लव बर्ड भी आए हुए हैं, वो भी अफसोस करने आ गए हैं। सारे परिंदे अफसोस करने आ गए बेचारे के। ये दोस्तों मैं आ गया हूँ, अब इनकी जगह सेट करता हूँ। ये देखिए ये सारे अफसोस करने आए हुए हैं। ये देखे बेचारे उसके अंडों का। तो ये देखिए ये वो एक अंडा उसका बच गया है यार दोस्तों। ये देखिए वो भी टूटा हुआ है, उसके अंदर बच्चा भी बना हुआ था, थोड़ा सा था सही बच्चा। नहीं नहीं बच्चा नहीं था यार दोस्तों, ये बच्चा नहीं है, थोड़ा सा अंडा मतलब पक रहा था उसका। ये देखे यार, ये देखे सारा बेचारों का अंडे टूट गए हैं यार। अब इनका ये कहाँ लगाऊं, फिर इसको पीछे से लगाओ और लॉक कर दो, स्टैंड बाई इसको लॉक कर दो यार। ये देखिए ये सारे आए हुए अपने दिल अफसोस के लिए। अब मैंने कहा अब चले जाओ बस, उसका घर का जो हो रहा था वो हो गया। ये देखिए सारा उसका घोंसला भी टूटा पड़ा है यार दोस्तों। ये देखिए इनका घोंसला बना रहे हैं नया, क्योंकि ये नया चिड़िया। और ये देखिए फिंच बना रही है। इसका मुझे लगता है आंखों के आगे मोती आ गया है। हाँ, इस बेचारे की आंखों के आगे मोती आ गया, इसकी आँख खराब हो गई है यार। हाँ इधर इसको कुछ भी नहीं दिखता, वाकई में यार इसकी आँख खराब हो गई है। वो देखे बेचारा। दूसरी आई सही है आपकी? हाँ दूसरी सही है इसकी। वो बेचारा नीचे गिर गया है। चलो यार खैर, वो देखे बेचारी कितनी सैड है, फिर भी वो लोग अपनी जगह पर जा बैठी है बेचारी।
और कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता रहता है, कोई बात नहीं। अल्लाह पाक आपको और बच्चे देंगे, आपको और अंडे देंगे, कोई बात नहीं। चल हमारे डव ने अंडे नहीं दिए अभी तक। तुम जो दे रहे थे उस दिन से ऐसे बैठी हुई थी, मैंने कहा तुम अभी दे दोगी। अभी तक 3 दिन हो गए फिर भी अंडे नहीं दिए। ये दोस्तों अभी ये मुझे मुंह के ऊपर आ लगा है। चले मैं बाहर निकलता हूँ वासर के से। तो अब ये क्योंकि ये डर रहे हैं सारे, तो दोस्तों जो हो रहा था सो हो गया, अब कुछ भी नहीं हो सकता अफसोस करने से। चलो यार दोस्तों, ये दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश है। तो ये देखें हमारे डव ने भी अंडा दे दिया इतनी बारिश में। ये देखें बिल्कुल अभी भी अंडा दे दिया। और यार इसके ऊपर कुछ डालना पड़ेगा क्योंकि ये बारिश से सारा गीली हो जाएगा अंडा, इसका पानी इधर चला जाता है। ये देखें बारिश बहुत ज़ोर की है। तो दोस्तों बस अल्लाह रहम करे, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश है। ये दोस्तों मैं भी बारिश में नहा रहा हूँ। बारिश गर्मियों की बारिश है तो नहाना तो चाहिए। तुम क्यों डरी हुई हो? और ये देखें बच्चे सारे जानवर यहीं आ गए हैं। ये मेरा दोस्त भी आया हुआ है। और ये देखें एक बकरी ये ठहरी है और एक ये दूसरी किधर है? शिमी ये ठहरी है, छाया ये, और माया किधर है? माया अंदर तो नहीं चली गई? हाँ माया ये ठहरी है। ये देखें दोस्तों ये ठहरी है माया। फियोना भी डरी हुई है, बारिश जोर जोर से आवाजें भी आ रही है, हवा है तो तेज तेज। डरी हुई हो फियोना? चूजों को बंद कर दिया हमने, कहा यार बारिश है, ये ना हो कि डर से उधर चले जाए डॉग के आगे, फियोना इनको खा जाए। ये देखे कितनी प्यारी लग रही है छाया और माया, वो उधर छुपी हुई है। ये बारिश में नहा रही थी, इसको मैंने खुद पकड़ कर ले आया हूँ। मैंने कहा यार तुम्हें क्या शौक है बारिश में नहाने का? आज माशाल्लाह यहाँ का मौसम बहुत अच्छा जा रहा है, बहुत अच्छा। हम फुल एंजॉय कर रहे हैं मौसम को। ये देखें दोस्तों, ये दोस्तों मौसम खुशगवार हो गया, बारिश बिल्कुल ख़त्म हो गया, थोड़ी थोड़ी सी है। और ये देखिए ये बैठे हुए हैं खुबरे वगैरह और डव। तो ये देखिए दोस्तों, और इनको अब हम घास डाल रहे हैं और उसके बाद शीमी का दूध निकालते हैं। छाया और माया अलहदा खाती है और ये शीमी अलहदा खाती है क्योंकि ये उनको बहुत मारती है। तो दोस्तों इन बेचारों के अंडे टूट गए हैं, ये बहुत ही दुख की बात है। तो ये देखिए दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल शेयर में विलेज को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अभी के लिए हमें दे इजाजत, अल्लाह हाफिज़।